نصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون صدق الله العظيم سورہ مجادلہ اور آیت نمبر 16 سے انشاءاللہ ہم درس کا آغاز کریں گے. یہ منافقین کے طرز عمل کا ذکر چل رہا تھا. انہی کے بارے میں فرماتے ہیں کہ وہ ہمیشہ اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے, اور جب کہیں وہ پکڑے جاتے تو قسمیں اٹھاتے کہ نہیں, ہمارا تو ہم تو اس کام میں شریک ہی نہیں, ہم تو جی پکے مسلمان ہیں, جی ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, جی ہمارا تو اس سے کوئی تعلق ہی نہیں. قسم اٹھاتے پھر قسم اٹھاتے. قرآن اسی کے بارے میں آج بتا رہا ہے کہ اتخذوا ایمانہم جنتاً. جنہ عربی میں کہتے ہیں ڈھال کو, جنگ کے وقت جو لوہے کا وہ ڈھال جس سے وہ حملے کو کیا کرتے تھے, روکتے تھے. تو کہتے ہیں کہ یہ جو منافقین ہیں یہ اپنی قسموں کو ڈھال بناتے ہیں. جب بھی پکڑے جاتے ہیں اسلام کے خلاف سازش کرتے ہوئے, قرآن کے خلاف وسوسے پھیلاتے ہوئے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کرتے ہوئے قسم اٹھاتے ہیں. جب قسم اٹھاتے ہیں تو مسلمان تو ان کی بات پہ یقین کر لیتے ہیں. ان لوگوں نے تو اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے اپنے بچاؤ کے لیے. اس لیے یاد رکھیے کہ سچے مسلمان کی شان یہ کہ وہ کبھی قسم نہیں اٹھاتا, کیونکہ جب وہ سچا ہے تو پھر قسم اٹھانے کی کیا ضرورت ہے, اور سچے آدمی کو کبھی قسم اٹھانے کی ضرورت بھی محسوس. جھوٹا آدمی اپنی جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے کیا کرتا ہے, قسم اٹھاتا ہے. اس لیے یاد رکھیے بزرگان دین کا مشورہ یہ ہے کہ کبھی قسم نہ اٹھائیں. جھوٹی قسم اٹھائیں گے تو ایمان کا نقصان ہے, سچی قسم اٹھائیں گے تو پھر کیا ہے. یاد رکھیے کہتے ہیں کہ بھائی پھر آپ کی زندگی میں برکت ختم ہو جائے گی. سچی قسم بھی نہیں اٹھانی. یہ قسم کیا چیز ہے, اللہ کا نام لیتے ہیں, اللہ کے نام کی بے حرمتی نہیں کرنی. یہ کفارہ کیوں آتا ہے قسم اٹھانے پہ, اس لیے آتا ہے کہ قسم اٹھانے والے نے اللہ کے نام کی بے حرمتی کی ہے, اس لیے اس کو کفارہ دینا پڑتا ہے. سچی بھی قسم نہ اٹھائیں, بندے سے کہیں میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو, ماننا ہے تو مانیں, نہیں ماننا تو آپ کی مرضی. کون سی قیامت آئے گی, ممکن ہے وقتی طور پر کوئی چھوٹا موٹا نقصان ہو جائے لیکن ایمان کو خطرہ لاحق نہیں ہوگا. آج ہی میں حدیث پڑھا کے سمجھ کے مشکات شریف میں حدیث جو ہے نا آ رہی ہے جس میں کبیرہ گناہوں کا ذکر ہے, جو بڑے بڑے گناہ جو توبے کے بغیر معاف نہیں ہوتے, ان کے لیے توبہ کرنی پڑتی ہے.
उनमें जब हुजूर से पूछा गया तो हुजूर ने फरमाया कि बड़े गुनाहों में से सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। शिर्क। सहाबी ने पूछा उसके बाद कौन सा है, बताया हुकूकुल वालिदैन, वालिदैन की नाफरमानी। अब तो वालिदैन बूढ़े हो जाएं तो उनको ले जाके ओल्ड होम में जमा करवा दें, नाफरमानी की बात गई, अब तो घर से ही निकाल देते हैं, गुनाह कबीरा में से है। और फिर फरमाया उसके बाद फरमाया कि अल यमीन उल गमूस, झूठी कसम। यमीन गमूस कहते हैं कि माजी के हवाले से कोई झूठी कसम, जैसे ये मुनाफिकीन ये निफाक की अलामात में से हैं कि जी कल आपने फलाम बात की थी, पता है की थी, लेकिन कहते हैं कि अल्लाह की कसम मैंने तो कोई बात ही नहीं। ये यमीन गमोस है, गुनाह कबीरा है। और इन मुनाफिकीन ने इन कसमों को अपने लिए क्या बना रखा है, इसलिए मुसलमानों से कहा जा रहा है कि मुनाफिकों वाला किरदार कभी इख्तियार नहीं करना, कसम झूठी कसम तो उठानी नहीं, ये मुनाफिकीन का काम है, मुसलमान का काम नहीं। भाई छोटा मोटा नुकसान होता है, होने दें, कोई बात नहीं, अल्लाह खैर करेगा, झूठी कसम नहीं उठानी। आगे फरमाया कि इत्तखज़ु अईमानहुम जुन्नतन फसद्दू अन सबीलिल्लाह। अच्छा, ये सद्दा या सुद्दू ये मुतअद्दी भी इस्तेमाल होता है, रोकना, दूसरों को रोकना। फसद्दू अन सबीलिल्लाह, इसका मतलब एक तो ये होगा कि फिर ये मुनाफिकीन लोगों को अल्लाह के रास्ते से, दीन से क्या करते हैं, रोकते हैं, काफिरों को जाके बताते हैं, यहूदियों को अपने उनको जाके बताते हैं भाई मुसलमान नहीं होना, ज़कात देनी पड़ती है, पैसे देने पड़ते हैं, जिहाद में ऐलान होता है उसमें चंदा देना, पैसा डालना पड़ता है, हम तो बड़ी मुश्किल में हैं कलमा पढ़ के। कहते हैं जी निकलो लड़ाई के लिए, फलां जगह लड़ने जाना है, बड़ी मुश्किल में। अब देखिए कि दूसरे लोगों को भी इस्लाम से क्या कर रहे हैं, रोक रहे हैं। फसद्दू अन सबीलिल्लाह, ये मुतअद्दी तर्जमा है इसका। अब लोग कहते ना कि जी वो तर्जमे में फ़र्क क्यों आता है, जी उलमा को ये तर्जमा करो वो तर्जमा, भाई अरबी ज़बान ही के अंदर ये चीज़ है ना। अब ये सद्दा या सुद्दों ये लाजमी माने में भी इस्तेमाल होता है, रुकना, रोकना और चीज़ है रुकना। फसद्दू अन सबीलिल्लाह, ये अपने कस्मों को ढाल बनाते हैं, बना के अब जो है ना भाई क्या हो गए, फसल अल्लाह की राह में चलने से रुक गए, जो कलमा पढ़ के एक कदम उठाया था ईमान की तरफ, अब उससे भी क्या हो गए, आगे बढ़ने के बजाय रुक गए। समझते हैं हम बड़े चालाक हैं, हम बड़े सियासतदान हैं, हैं जी, सबको हमने थूक लगाई हुई है, लेकिन खुद बेवकूफ बने हुए हैं। कहते हैं जो कदम कलमा पढ़ के ईमान का दावा करके जो एक दो कदम उठाए थे वो भी रोक दिए, रुक गए थे, कदम आगे बढ़ाने के बजाय कदम उनके रुक गए हैं। दोनों तर्जमे ठीक हैं अपनी जगह। मेरा तो ख्याल ये कि खुद भी रुक गए और दूसरों को भी रोक गए इस नाम से। आज आप देखते नहीं हमारे मीडिया में कितने लोग किसी काम के लिए मुकर्रर हैं कि इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगंडा करना है, मुसलमानों को इस्लामी अहकाम पर अमल करने से क्या करना है, रोकना है। जी ज़रा कोई बात करो, पांच वक्त नमाज पढ़ लो, कहते हैं जी पांच वक्त नमाज पढ़ लें। एक साहब तो मुझे हवाला दे रहे थे, मुझे बड़ी हैरानगी हुई, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं, डॉक्टर हैं, बहुत मशहूर डॉक्टर सर लाहौर के, वो बता रहे थे कि जी जो जो है ना वो
बिल क्लिंटन की बीवी यहाँ आई थी, वजीर खारिजा थी, तो इजलास हो रहा था, तो जो हमारे हजरात थे वो कहने लगे जी हमारी नमाज का वक्त हो गया, पाकिस्तान तो जन्नत है भाई। लोग सारी खराबियां यहाँ ढूंढते हैं, खराबियां भी हैं लेकिन यहाँ अच्छाइयाँ भी हैं। हम उन अच्छाइयों को क्या करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं, हर वक्त खराबियों को गिनते, तस्बीह लेके गिनते रहते हैं। वो कहा कि नमाज का वक्त हो गया, उसने पूछा कि फिर आप लोग कितनी नमाजें पढ़ते हैं दिन में। हिलरी क्लिंटन ने, वो डॉक्टर बता रहे हैं हमें क्या पता, उन्होंने कहा जी 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं जी। अच्छा, वो फिर उनको कह रहे हैं कि तुम लोग नमाज पढ़ने के अलावा और भी दुनिया का कोई काम करते हो कि नहीं करते। हाँ करते हैं, हमारा जवाब ये 5 वक्त नमाज भी पढ़ते हैं, एटीएम बम भी बनाते हैं। करते हैं 5 वक्त नमाज भी पढ़ते हैं, अमेरिका की अफगानिस्तान में पिटाई भी करते हैं, और क्या बताएं, और बहुत कुछ करते हैं। ये तो साफ सी बात है। और जो तो छोड़ के जो तुम अफगानिस्तान से गए हो, ये 5 वक्त बाजमात नमाज पढ़ने वालों ने तुम्हें जूते मारे, ये किसी लिबरल और सेकुलर ने नहीं मारे, ये 5 वक्त नमाज पढ़ने वाले तहज्जुद पढ़ने वालों ने तुम्हें जूते मारे। और आप अंदाजा नहीं कर सकते, मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था, ये बगराम एयरबेस पे जिस वक्त ये भागे हैं अमरीकी, वहाँ पर कितना असलहा इनका अंदर मौजूद था पता है, $3 अरब का असलहा अंदर पड़ा हुआ था, उसे छोड़ के भाग गए। हम तो कितने जूते छोड़ के भाग गए, जूते से यही मुराद है, $3 अरब का असलहा छोड़ के भाग गए, किसी को बताए बगैर निकल गए वहाँ से। 5 वक्त नमाज भी पढ़ते हैं, ये काम भी करते हैं, याद हो या ना हो तो हम याद दिला दें आपको। रूस को भी यही 5 वक्त नमाजी ने किया था, 5 वक्त नमाज भी पढ़ते हैं, ये काम भी करते हैं, अपना जमींदारा भी करते हैं, अपने दुकान भी करते हैं, अपने कारोबार भी करते हैं, लेकिन 5 वक्त उनको हैरानगी हो रही। देखिए वो दूसरों को ख़राब करना चाहता है, फसद दुआन सभी लीला, कि जी तुम फिर तुम्हारी दुनिया कैसे चलती है कि तुम तो नमाज ही पढ़ते रहते हो 24 घंटे। भाई हम अपने रब को भी खुश करते हैं, 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, अपनी दुनिया को भी हम ठीक करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हर चीज़ ठीक है, और तुम मारे मारे करते हो। 5 वक्त नमाज इनको हजम, अब तो मज़े की बात है, अब तो बच्चे बच्चे को समझ आ गया है हमारा दुश्मन कौन है, हमारा दोस्त कौन है। पहले तो ये लगी लिपटी करके मौलवी साहब बड़े ख़राब हैं, मुल्ला, ये सारी आफतें मुल्ला की वजह, सड़क टूट गई मेरी वजह से, देखे ना मैं सड़क पे चलता हूँ भाई, सड़क मेरी वजह से नहीं टूटी, सड़क इन सेकुलर और ये काफिरों के जो मुरीद हैं यहाँ पर सेकुलर, उन्होंने सड़क सही नहीं बनाई, करप्शन किए तब सड़क टूटी है, मौलवी साहब की वजह से मस्जिद कभी टूटी है? मस्जिद मौलवी साहब बनाते हैं पक्की बन जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं टूटती, सड़क टूट जाती है भाई। ये बादशाही मस्जिद देखे टूटी, अभी चित्राल से वो फोन आ रहे थे कि जी दरियाई चित्राल शाही मस्जिद की तरफ आ रही, दुआ करें जी, बहुत पुरानी मस्जिद है, 150 साल पुरानी, शुजाउल मुल्क बादशाह की। मैंने कहा मस्जिद को कुछ नहीं होना, मस्जिद को कुछ नहीं होगा, इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा, 150 साल हो गए मस्जिद नहीं टूटी, और आपके सेकुलर बेदीन लोगों की बनाई हुई सड़क कितने दिन में टूट जाती है, 1 महीने 2 महीने में, बहुत ही निकल गया, साल निकल गया, मेरी वजह से टूटी। अस्पतालों में जाएं, मेरी वजह से दवाइयाँ मैंने महंगी की, किसी मौलवी साहब ने महंगी की नहीं, तो मौलवी साहब के पास अख्तियार ही कोई। भाईजान अब बात बच्चे बच्चे की समझ में आ गई, मौलवी साहब का सिर्फ ये हाल
जैसे वो मुनाफिकीन अपने कस्मों को क्या बनाते थे, ढाल बनाते थे, आड़ बना के इस्लाम के खिलाफ साजिश करते थे, आज के जो काफिर हैं वो क्या करते हैं, मौलवी साहब मुल्ला, चलो हम खराब हैं मुल्ला ठीक है। अल्लाह के पैगंबर के बारे में गुस्ताखी क्यों करते हो, हम खराब हो सकते हैं, मौलवी साहब ठीक इंसान है, कमजोरियां होती हैं, लेकिन अल्लाह के पैगंबर के अंदर कोई खराबी, अलियाज़ बिल्ला, उनकी उशान में गुस्ताखी क्यों करते हो, कुरान जला रहे हैं, कुरान के अंदर क्या खराबी, किताब है। अब तो बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, वो मुनाफिकीन जो करते छुप के कर दिए, इत्तखज़ू अयमानहुम जुन्नतन फसद्दू अन सबीलिल्लाह, आजकल भी यही हो रहा था, लेकिन अब बिल्ली थैले से बाहर आ गए, कुरान जला रहे हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं, फलां करते हैं, भाई पहले मौलवी का नाम लेते थे, लेकिन लोग समझते हैं मुसलमान के खराबी मौलवी के अंदर नहीं है, हो गए मौलवी साहब भी खराब हो गए, ये नहीं, डॉक्टरों का भी एक गुरोह है तो सारे डॉक्टर खराब है, तो इलाज कराना छोड़ते हैं, अच्छे डॉक्टर भी हैं, मौलवी साहिबान का भी एक तबका है, उसमें अच्छे भी होंगे बुरे भी होंगे, हम जानते हैं, हमसे पूछें तो अच्छे का भी बताएंगे बुरे का भी, हमें मालूम है, हम अंदर रहते हैं लोगों के, ऐसे ऐसे उलमा हमने देखे हैं, अल्लाह के वली हमने देखे हैं कि मैं खुद अपने आप को उनके सामने उनके तकवा तहारत पाकीज़ा ज़िंदगी सुन्नत के मुताबिक, मैं तो खुद शर्मिंदा होता हूँ कि मैं भी अपने आप को मौलाना कहता हूँ, मेरे असातिज़ा में मेरे बुज़ुर्गों में बरे सगीर में ऐसे लोग मुझे लंबी लाइन है, ख़राब भी हैं बहुत ज़्यादा ख़राब वो भी, फरमाया कि फ़लहुम अज़ाबुन मुहीन, ऐसे लोगों के लिए, ऐसे लोगों के लिए रुस्वाई वाला अज़ाब है, रुस्वा कर देने वाला अज़ाब है, ये क्यों कह रहे हैं, अज़ाब मुहीन इहानत से है तौहीद, रुस्वा करने वाला अज़ाब है, मुसलमान भी अपने गुनाह कबीरा को अगर कोई करे तो उसकी वजह से जहन्नम में जाएगा, वो उसको रुस्वा करने के लिए नहीं, वो उसको गुनाह से पाक करने के लिए होगा, काफिर मुशरिक मुनाफिक को जो जहन्नम में डाला जाएगा वो उसको जलील करने के लिए, उसको रुस्वा करने के लिए, अज़ाब मुहीन उनके लिए। आगे फरमाया कि लन तुग़निया अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ, कहते हैं भाई उनके अम्वाल उनकी औलाद उनके बच्चे, मिनल्लाह मिन अज़ाबिल्लाह मुज़ाह महज़ूफ़ है, कहते हैं अल्लाह के अज़ाब से उनके कोई काम आने वाले नहीं। ये मुनाफिकीन के पास बड़ा माल था, हर तरफ से समेटते थे, मुसलमानों के पास माल गनीमत आता था पहले नंबर अपना लिखवाते थे, हमारा हक बनता है, जी हम मुसलमान हैं जी, देखा आपने लिखा नहीं नमाज पढ़ते हुए हमें मस्जिद में, हमारा हिस्सा दे दें, यहीं से भी समेटते थे, मुशरिकीन से भी यहूदियों से भी समेटते थे कि भाई हम तुम्हारे हम तुम्हारे बंदे हैं उन मुसलमानों के अंदर, तो क्या वो मुसलमानों की खबरें ले जाके जासूसी करके यहूदियों को मुफ्त में देते थे, पैसे लेते थे हमसे, दोनों तरफ से उनका, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं ये जो तुम माल इकट्ठा कर रहे हो ये तुम्हें अल्लाह के अजाब से बचाएगा नहीं, कि सारी दुनिया की दौलत जमा करो, बचाने वाली चीज़ एक है वो ईमान है, अल्लाह के अजाब से बचाने वाली चीज़ क्या है, एक है वो ईमान है, वो बचाएगा भाई, आमाल सालिहा हैं अखलाक हसना हैं, पैसा नहीं, और औलाद बच्चे, हमारे यहाँ ये होता है ना कि थाने में पकड़ के ले गए बच्चे आके जमानत करवा के छुड़ा के ले जाते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के अजाब से बच्चे भी नहीं बचा सकते, क्या बचाएगा, ईमान बचाएगा, मुनाफिकों को कहा जा रहा है ईमान ले आओ अगर बचना है अल्लाह के अजाब से, उलाई का अस्हाब उन्नार ये जहन्नम के साथी हैं, अस्हाब साहिब साहिब कहते हैं साथी, जहन्नम के साथी,
जहनम आग, आग के साथी, ये आग के यार हैं, आग इनके यार हैं, इनकी दोस्ती फिर ख़त्म होने वाली नहीं। फीहा खालिदून, हम फीहा खालिदून, फरमाया वो जहन्नम में हमेशा हमेशा रहेंगे ये मुनाफिकीन। आगे फरमाया कि यौम यबअसुहुमुल्लाहु जमीअ, अजीब बात बताई कुरान अभी से पेशन गोई कर रहा है, ये मुनाफिकीन जैसे यहाँ पर कस्में उठा के अपनी कस्मों को ढाल बना के बच जाते हैं, क़यामत के दिन भी ये कोशिश करेंगे। ये जब अल्लाह सबको इकट्ठा करेगा तो याद रखिए ये मुनाफिकीन फिर अल्लाह के सामने भी कस्में उठाएंगे, लेकिन वहाँ तो भाई हर चीज़ यौम तुबला सरायर, जब राज फाश हो जाएंगे वहाँ इनकी चालाकियाँ नहीं चलेंगी। कुरान में खुद लिखा हुआ है कसम उठाएंगे, वल्लाहि मा कुन्ना मुशरिकीन, मुशरिकीन भी कि कसम खुदा की हम तो मुशरिक नहीं थे, हम तो काफिर नहीं थे, हम तो मुनाफिक नहीं थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कुरान पाक में यौम तशहद अलैहिम अर्जुलुहुम वाइरी, जिस दिन उनके पांव गवाही देंगे, उनके हाथ गवाही देंगे। ये हाथ गवाही देंगे ये क्या थे? आज कहते ना ये हमारे हाथ नहीं, ये खुदाई जासूस हमारे पास है। बोलेंगे पैर हाथ पांव से चल के चोरी करने गए थे, हाथ से किसी का नुकसान, देखिए हाथ से बड़ा नुकसान होता है, बाज़ लोगों के हाथ में कलम होता है वो कलम इधर उधर करते हैं करोड़ों का नुकसान होता है। इसलिए हुजूर से भी जब पूछा गया कि सबसे अच्छा मुसलमान कौन है, फरमाया मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान जिसकी जबान और उसके हाथ के नुकसान से महफूज हो। आज आप ये क्लर्क से लेके वज़ीर आज़म तक याद रखिए इनके हाथ से कोई भी महफूज, वो कलर एक बादशाह काम करते कल आ जाओ, अभी हो सकते हैं, वो कलम हाथ हाथ की तकलीफ, हाथ से तकलीफ दे रहा है। वो लोग तो समझते थे ना पहले से थप्पड़ मारने ही हाथ से तकलीफ है, भाई बड़ी तकलीफें हाथ से और पहुंचती हैं, करोड़ों की तकलीफ पहुंचती है, अरबों की तकलीफ पहुंचती है बंदों को हाथ से। ये पटवारी नहीं, इसको देखिए, देखिए ये चालाकी ये क़यामत के दिन भी करेंगे, कसम उठाएंगे हम तो ऐसी कोई हरकत नहीं करते थे अल्लाह की कसम, लेकिन यौम तुबला सरायर, वो दिन ऐसा होगा जब राज फाश हो जाएंगे, कोई छुपा नहीं सकेगा। देखिए फरमाते हैं यौम यबअसुहुमुल्लाहु जमीअ, जिस दिन अल्लाह सबको उठाएंगे, فَيَحْلِفُونَ لَهُ, ये मुनाफिकीन वहाँ भी कसम उठाएंगे कमा يَحْلِفُونَ لَكُمْ, जैसे तुम्हारे सामने क्या करते हैं कसम उठा रहे हैं अपने बचने बचाव के लिए। وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى شَيْءٍ, और गुमान रखते हैं कि भाई कुछ काम आएगा ये, कुछ मदावा हो जाएगा, कुछ बच जाएंगे। فَرْمَيَا لَا إِنَّهُمْ هُمُ الْكَاذِبُونَ, खबरदार हो जाओ वो मुनाफिकीन झूठे हैं, पक्के झूठे हैं, कस्में भी झूठी उठाते हैं। असल बात क्या है अब बताएंगे, असल बात ये मुनाफिकीन अपनी हरकतों से बाज क्यों नहीं आते, झूठ बोलते हैं फिर कसम उठाते हैं, हुजूर की शान में गुस्ताखी करते हैं, इस्लाम के खिलाफ वसवसे फैलाते हैं, कुरान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, उनके प्रोपेगेंडे आपको बताओ ना आप हैरान हो। मसला क्या है? कहते हैं भाई मसला अब आपको बताते हैं, इस्तहवज़ा अलैहिमु शैतान, शैतान इन पर मुसल्लत हो चुका है, ये शैतान के मुरीद हैं, ये शैतान के दोस्त हैं, शैतान इनके ऊपर मुसल्लत हो चुका है, शैतान इनके ऊपर काबू पा चुका है।
जिधर वो इनको ले जाना चाहता है उधर वो चले जाते हैं। फअंसाहुम ज़िक्रल्लाह, शैतान जब काबू करता है कब करता है, फअंसाहुम ज़िक्रल्लाह, कहते हैं अल्लाह की याद उनको भुला दी है, अल्लाह की याद भुला दी है। और ये मुनाफिकीन अल्लाह को याद नहीं करते। मालूम हुआ जो अल्लाह का जिक्र करता है शैतान उस पर मुसल्लत नहीं होता। ये जो हमारे बुजुर्गान दीन जिक्र बताते हैं कि वही सुबह ये पढ़ा करो, शाम को ये पढ़ा करो, ज़्यादा नहीं बताऊंगा, मुख्तसर मैं भी बता देता हूँ आपको। याद रखिए हमारे हजरत साहब रहमतुल्लाह अलैह बताते थे कि भाई सुबह आप फजर की नमाज के बाद एक तस्बीह दुरूद शरीफ की 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें और एक तस्बीह आप इस्तिगफार की कर लीजिए, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह। दुरूद शरीफ कोई भी पढ़ लें, दुरूद इब्राहिमी सबसे अफजल है, 100 मरतबा इस्तिगफार। हदीस में भी आया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं दिन में 100 मरतबा अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करता हूँ। सही हदीस है, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह, ये 100 मरतबा ही 100 मरतबा दुरूद शरीफ। फिर रात को सोने से पहले 100 मरतबा दुरूद शरीफ एक तस्बीह, 100 मरतबा इस्तिगफार अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह पढ़ लें। फरमाते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला ज़ाकिरीन की सफ में खड़ा करेंगे, अल्लाह अपने याद करने वालों की सफ में 10-15 मिनट लगते हैं भाई, कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लगता ये पढ़ने में, सुबह शाम पर कम अज कम मामूल ये बनाते, इससे फिर और क्या होगा। और ये होगा कि शैतान हम पर काबू नहीं पा सकेगा। जब हम अल्लाह को याद करते हैं शैतान खुद ब खुद भाग जाता है। फार्मूला ये जो ना टॉनिक जिसे नहीं कहते, ये शैतान को भगाने का अल्लाह का जिक्र किया जाए। ये हमारे बुजुर्गान दीन सूफिया इकराम ये जो बताते हैं ये जिक्र करो, ये इसलिए कि भाई शैतान आपको काबू मुझे काबू ना कर सके। जहाँ अल्लाह की याद आती है वहाँ शैतान भाग जाता है। इसी का फानसा हम जिक्र अल्लाह उलाइका हिज़्बु शैतान, वो लोग हैं शैतान का लश्कर, शैतान की जमात। अला इन हिज्ब शैतानि हुमुल खासिरून, खबरदार हो जाओ शैतान की जमात ही नुकसान उठाने वाली है। देखा यहाँ मैंने जैसे आपसे अर्ज किया था पहले भी कि दो पार्टियों का जिक्र आएगा। अल्लाह के यहाँ दो पार्टियाँ हैं, दो जमातें हैं बस, एक हिज्बुल्लाह अल्लाह की जमात ईमान वाले, एक हिज्बु शैतान शैतान की पार्टी है। ये जितने भी काफिर हैं, यहूदी हों ईसाई हों हिंदू हों, समझिए कि नहीं, चाइनीज हों फला हों, ये सारे हिज्बु शैतान में आते हैं। मुसलमान कलमा पढ़ने वाला दुनिया के जिस कोने में भी है वो किस में आता है, हिज्बुल्लाह में आता है, अल्लाह की पार्टी अल्लाह की जमात, वो अल्लाह की जमात का रुकन है भाई, हमारा भाई है। इन्नमल मोमिनूना इख्वत, इसलिए जहाँ कहीं कलमे वाला आपको मिले कलमा पढ़ने वाला, ये ना देखो ये देवबंदी है ये बरेलवी है ये आले हदीस है ये फलां भाई, अपना बंदा है अपना भाई है। इन्नमल मोमिनूना इख्वा, हम सबका काम इकट्ठा ही है, हम सबकी मंजिल एक है, सबकी मंजिल एक है। तो फिर याद रखिए कि मैं ये समझता हूँ यूं करने से अल्लाह राजी होगा, आप कहते हैं नहीं यूं करने से अल्लाह राजी होगा, हालांकि हदीस में दोनों की गुंजाइश है। तो आप यूं करें मैं यूं करूँ, और उम्मीद तो यही है कि जहाँ जहाँ हदीस में गुंजाइश मौजूद है मंजिल इंशाल्लाह सबको मिल जाएगी।
इखलास के साथ, याद रखिए इखलास के साथ, अच्छी नीयत के साथ जो अमल करेंगे अल्लाह कबूल करेगा। हाँ, हिजबु शैतान, शैतान की पार्टी, शैतान की जमात, वो कभी कामयाब नहीं हो सकती। ये दुनिया में जो छोटी मोटी कामयाबियाँ उनको मिलती हमें नज़र आती हैं, याद रखिए कि ये कोई कामयाबियाँ नहीं हैं, असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी है। यहाँ भी उनकी नाकामियाँ, ये शैतान की पार्टी का सरगना आजकल कौन है? अमेरिका है। अभी आपको बताया अफगानिस्तान से जूते छोड़ के भाग गया। नुकसान किसने उठाया? 3 अरब डॉलर का, सिर्फ बगराम एयरबेस में 3 अरब डॉलर का असलाह छोड़ के भाग गए, ले जा नहीं सके। नुकसान हुआ कि नहीं हुआ? किन से इनको नुकसान पहुंचा? ईमान वालों से, 5 वक्त नमाज पढ़ने वालों से, जिनको आप एक्सट्रीमिस्ट कहते हैं। देखा, खतरा उनसे, जो उनके साथी हैं, जैसे वो कहते हैं वो करते चले जाते हैं, उनसे उनको कोई खतरा नहीं है। वो कहते नमाज पढ़ के क्या करना है? वो कहते ठीक है, हम नहीं पढ़ते। पर्दा करके क्या करना है? हाँ मखा है जी, बीवी को पर्दा करा के, ये भी कोई जरूरी चीज है? कहते हाँ ठीक है। उनको अमेरिका को हमसे कोई गिला नहीं है। जो ये पूछता है कि भाई पर्दे का हुक्म तो कुरान में आया हुआ है, आप उसके खिलाफ बात कर रहे हैं, मुझे लगता है तुम शैतान की पार्टी का आदमी हो। कहते ये खतरनाक आदमी, ये दहशतगर्द है, ये एक्सट्रीमिस्ट है, ये फंडामेंटलिस्ट है। पता नहीं हमारे कौन कौन से नाम, नया नया नाम कौन सा आएगा। हर नाम खुश हो जाता है जो हमारे खिलाफ वो किया जाता है। हम वही 5 वक्त के नमाजी अल्लाह के बंदे मौजूद हैं। देखिए दुआ ये फरमाएं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें शैतान के पार्टी में शामिल होने से महफूज फरमाएं। बाकी हमारे मुल्क में कितनी पार्टियां हैं, जिस पार्टी में चाहो चले जाओ, लेकिन शैतान की पार्टी में नहीं जाना। इसलिए मुझे किसी पार्टी और किसी जमात से कभी कोई दिलचस्पी नहीं रही। दिलचस्पी सिर्फ इससे रही है कि भाई बच्चों को भी, मैं अपने बच्चों को भी यही नसीहत करता हूँ, शैतान की पार्टी में शामिल नहीं होना, शैतान की पार्टी का रुकन कारकुन नहीं बनना। भाई इस्लाम के खिलाफ कोई बात नहीं करनी, कोई करे उसका मुंह तोड़ते हैं, उसको हिम्मत ही ना हो किसी को हमारे सामने इस्लाम के खिलाफ बात करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये शैतान के हिजबुल्लाह, हिजबु शैतान, शैतान के पार्टी, शैतान की जमात के शर से हर ईमान वाले को महफूज फरमाए। बहुत शरीर पार्टी है ये फलस्तीन में। हाँ जी, देखो भाई इसकी शरारतें, इस पार्टी की शरारतें, मकबूजा कश्मीर में इसकी शरारतें देखो, दुनिया जहान में इस पार्टी, शैतान की पार्टी ने आग लगाई हुई और उसी आग में मुसलमान जल रहे हैं, हमारे भाई कलमा वाले जल रहे हैं। अब भी अगर बात हमारी समझ में ना आए कि ये शैतान की पार्टी कौन है, फिर कब समझ आएगी? कोई कलमे वाला मुसलमान शैतान की पार्टी में नहीं है भाई, याद रखिए। हम सब अल्लाह की जमात में मुसलमान है, हमारी मंजिल एक है। दुश्मन भी हमारा एक है, वो हिजबु शैतान, उसको पहचाने, उसके ऊपर हमलावर हों हर वक्त। आपस में ना लड़ें, आपस में लड़ने से शैतान की पार्टी को तकवीत मिलेगी। जब मुसलमान आपस में लड़ेंगे, आपस में कभी झगड़ा ना करें, हमारे आपस में कोई झगड़ा नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें ये सही समझ अता फरमाए, शैतान की पार्टी और उसकी जमात के शर से तमाम कलमा को मुसलमानों को पूरी दुनिया में अल्लाह महफूज फरमाए। दुआ करेंगे।